शंकर जी का डमरू बाजे, पार्वती का नंदन नाचे। शंकर जी का डमरू बाजे, पार्वती का नंदन नाचे। बर्फीले कैलाश शिखर पर जय गणेश की धूम। अजय हो, अजय हो, अजय हो, अजय हो, अजय हो। शंकर जी का डमरू बाजे, पार्वती का नंदन नाचे। बर्फीले कैलाश शिखर पर जय गणेश की धूम। मूषक गण सब भागे सरपट हो, मन मोहक मन भावन नटखट। मूषक गण सब भागे सरपट, विघ्न विनायक संकट मोचन। वक्र तुंड कजरारे लोचन, झूमे गाए बाल गणेश, भक्त जनों के कटे कलेश। सुनकर इतना ज्यादा शोर, पार्वती आई उस ओर। डरकर माता उमा के आगे दुम दबाकर मूषक भागे। पर अपनी धुन में मस्त गजानन थिरक रहे हैं भूल के तन मन। विघ्नेश्वराय वरदाय सुरप्रियाय लंबोदराय सकलाय जगत्तिनाय नागानिनाय सुरयत्न विभूषिताय गौरी सुताय गणनाथ नमो नमस्ते। भक्तों
क्षणों की दूर करे क्षण में कठिनाई। क्रोध लोभ सब जग से मिटा के शुद्ध प्रेम का रस बरसाए, भक्त करे हर वर्ष स्वागतम। आओ सुनाएं तुमको एक कहानी, शिव शंभू की पार्वती महारानी और फिर उनके घर। माता गौरी की आज्ञा का जब नंदी ने किया उल्लंघन, पार्वती ने चमत्कार से श्री गणेश को किया था उत्पन्न। पार्वती सुत आज्ञाकारी डट गया करने पहरेदारी, होशियार खबरदार, होशियार खबरदार। जटाजूट धर आए महेश, रास्ता रोके खड़े गणेश, उन्हें हटाने नंदी आया, पूंछ पकड़कर उसे घुमाया, ब्रह्मा भी कुछ ना कर पाए, पिताश्री तब क्रोध में आए। एक ही वार किया बालक पर धड़ से अलग दूर गिरा सर, पार्वती ने किया विलाप, शिव जी को हुआ पश्चाताप, गज का मस्तक गण ले आया, बाल गणेश के धड़ से लगाया। देवलोक में किया ऐलान, पूजन का एक नया विधान, ना ब्रह्मा ना विष्णु महेश पहले पूजे जाएं गणेश, जय हो जय हो जय हो।
पार्वती के संग महेश अंगना खेले बाल गणेश लंबोदर श्री गणेश कहाए पेटू राम को मोदक भाए। अरे भाई मन चंगा तो कठौती में गंगा परशुराम से हो गया पंगा। क्रोधित मुनि ने शिव पर से वार किया प्रभु पर गुस्से से। एक दांत टूटा प्रहार से एक दंत कहलाए तभी से। देवलोक पर संकट आया सुर्प दमन का आतंक छाया। नहीं टिका कोई उसके आगे इंद्र भी जान बचाकर भागे। जान बची और लाखों पाए छिपने इंद्र दक्षिण को आए। सुर्प दमन बदले का भूखा पूरे क्षेत्र में पड़ गया सूखा। मुनि अगस्त्य ने करी दुहाई ब्रह्मा जी ने युक्ति बताई। जटा से शिव की गंग बहाए ऋषि वहीं से जल भर लाए। बाल गणेश ने कौवा बनकर चोंच से अपनी मारी टक्कर। जल की कलकल धार बहाई यही नदी कावेरी कहाई। गणपति बाप्पा मोरया मंगल मूर्ति मोरया गणपति बाप्पा मोरया मंगल मूर्ति मोरया। बाल गणेश सदा करते थे अपने भाई से प्यार फिर भी कभी कभी हो जाती इनमें मीठी सी तकरार। नारद मुनि ने दिया सुझाव विश्व का चक्कर मार के आओ करके पूरी विश्व परिक्रमा जो भी आए प्रथम। दोनों भ्राताओं में वही माना जाए उत्तम। कार्तिक होकर मोर सवार उड़ गए सात समुंदर पार। श्री गणेश ने चतुराई से मात पिता का मारा चक्कर। हाथ जोड़ बोले हे ऋषिवर लौट आया हूँ विश्व भ्रमण कर। ऋषि चकराए प्रभु मुस्काए गदगद हो गए दिल भर आया। व्यर्थ भटकने में क्या तुक जब मात पिता में विश्व समाया। जय हो। एक बार की सुनो कहानी रात चांदनी बड़ी सुहानी। मूषक राज पे हुए सवार खाकर के स्वादिष्ट आहार। घर को लौट रहे थे प्रभु और चला था मूषक फुदक फुदक कर। तभी सर्प ने रास्ता रोका उसे देखकर मूषक चौंका। प्रभु बर्फ पर लुढ़क गए थे सारे मोदक बिखर गए थे। देख दुर्दशा हंसा चंद्रमा प्रभु क्रोध की रही न सीमा। श्राप चंद्रमा को दे डाला गई चमक हुआ मुंह काला। चारों ओर छा गई स्याही करने लगा वो त्राही त्राही। देख उसका पश्चाताप सुनकर चंद्रदेव का विलाप। श्री गणेश को तरस आ गया चांद चांदनी फिर से पा गया। किस्सा एक बड़ा मशहूर। धन वैभव के नशे में चूर होकर शाही रथ पे सवार आए कुबेर शिवजी के द्वार। करने को दौलत का प्रदर्शन उमापति को दिया निमंत्रण। समझ के मनसा प्रभु मुस्काए कहा गणेश को लेकर जाएं। कंचन महल था वैभवशाली अति स्वाद भोजन की थाली। खाने बैठे जब लंबोदर सब पकवान गपागप अंदर। सारे घर का भोजन खा गए पूरे शहर का अन्न पचा गए। फिर भी जब मारी नडकार और भी खाने को तैयार। मिट गई सारी झूठी शान संकट में कुबेर के प्राण। दौड़ा दौड़ा शरण में आया शिव चरणों में शीश नवाया। क्षमा करो प्रभु बख्श दो प्राण अब न करूंगा झूठी शान। दया निधान ने क्षमा कर दिया हाथ पे भात का पात धर दिया। कहा के जाकर इसे खिला दो बाल गणेश की भूख मिटा दो। जान बची और लाखों पाए लौट के कुबेर घर को आए। जय हो।
गणपति बाप्पा मोरया मंगल मूर्ति मोरया, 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 गणपति बाप्पा मोरया मंगल मूर्ति मोरया।
संकल्प ये मन में माँ गौरी जुट गई जतन में। मशहूर है, मुसीबत सबसे ना ये दूर है।